असील टोकरा हाउस की जानिब से तमाम पाकिस्तान के असील शौकीनों को अब्दुल वहीद सोमन को सलाम। उम्मीद करता हूँ मेरे देखने और सुनने वाले जितने भी दोस्त अहबाब हैं बिल्कुल फिट होंगे और उनका शौक भी अल्लाह ताला के फजल करम से बिल्कुल गुड होगा। तो जनाब आज की इस वीडियो के अंदर 2 ड्रम साइज का आर्डर था। अब्दुल करीम कादरी भाई है लाहौर के रेमंड के, उनके माशाल्लाह ये टोकरे बिल्कुल रेडी हैं। तो आइए जनाब आपको इनकी डिटेल भी बताते हैं और ये बताते हैं कि अब्दुल करीम कादरी भाई ने कौन से टोकर को ऑर्डर दिया है और कैसे है, इनकी पैमाइशें क्या है, इनके अंदर मटेरियल क्या लगा हुआ है। इंशाल्लाह पूरी ही वीडियो इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल होगी। तो जनाब बात करते हैं हमारे पहले ये नया डिजाइन है 2025 मॉडल है और जनाब ये दरवाजे वाला टोकरा है। ये जनाब आप चेक करें माशाल्लाह से जबरदस्त किस्म का ये टोकरा बना है दरवाजे वाला। पहले भी काफी वीडियोस के अंदर इसको हमने शो किया है। 2025 मॉडल है, ड्रम साइज है, बहुत ही जबरदस्त किस्म का ये टोकरा है। इसके अंदर आप जो चाहें, जैसा चाहें, जिस तरह का चाहें शौक खड़ा कर सकते हैं। ये जनाब आप देखें माशाल्लाह ऊपर टोटल छत के ऊपर टोटल सरिये का काम किया गया है, टोटल सरिये का काम किया गया है। बहुत ही मजबूत किस्म का ये हमने टोकरा बनाया है। और जनाब इसके नीचे आप चेक करें टोटल बुनाई 1-1 इंच की है। ये जनाब आप चेक करें 1-1 इंच की इसकी पैमाइश है और बुनाई माशाल्लाह खूबसूरती के साथ हमने बनाई है। ये आप देख लें और साइडों पर ये आपको चेक कराते हैं कितने सरिये लगे हुए हैं जनाब। ये जनाब यहां से स्टार्ट करते हैं 1, ये जनाब 2, ये 3 और ये 4 और वो 5, 6, 7, 8, ये 8 सरिये इसके अंदर लगे हुए हैं। और जापानी टायर की तार की यहां से भी हमने बुनाई की है ताकि इन तारों को महफूज रखे, मजबूत रखे, ये एक दूसरे के साथ मिले नहीं, सुराख इनके जो है गैप जो इनके हैं वो ज्यादा खुले ना हो जाए। आप इसके अंदर जो शौक करना चाहें हो सकता है। अगर आपने बकरियां घर के अंदर रखी हुई हैं, उनके बच्चे जब आप निकलवाते हैं तो उनको 4-5 दिन बड़ा हिफाजत करनी पड़ती है, बहुत हिफाजत से रखना पड़ता है। तो वो आप इसके अंदर रख सकते हैं और यहां से भी आप खोल के देख सकते हैं और नीचे से भी अगर चाहें तो यहां से आप बकरी के बच्चे नीचे से रख के ऊपर से उनको फीड वगैरह ऐसे दे सकते हैं। तो ये बेहतरीन हमने टोकरा माशाल्लाह 2025 मॉडल है दरवाजे वाला टोकरा जो कि रेडी की है। जबरदस्त किस्म का जनाब ये टोकरा है, ये देख लें। और यहां से भी हमने इसके कब्जे लगाए हैं, वो भी लोहे के मजबूत लगाए हैं, जो आम लगते हैं वो वाले नहीं, पतरी वाले कब्जे नहीं लगा दिए, बहुत ही मजबूत और म्यारी कब्जे लगाए हैं। क्योंकि बाज़ बात ना मार्केट के अंदर हल्के टोकरे आ रहे हैं जिनके यहाँ पर दरवाजा वो लगाते हैं, तो टायर की तार को जब हम काट के यहाँ पर दरवाजा लगाते हैं तो टोकरा सारा ताकत मजबूती खत्म हो जाती है। तो इस वजह से हम इसके नीचे दरवाजा नहीं बनाए, हमने बड़ा सोच विचार करके इसको यहाँ पर दरवाजा लगाया है ताकि शिकारी भाई, शौकीन भाई उसको परेशानी ना हो, उसके पैसे जाया ना हो। इस वजह से अब्दुल वहीद असील टोकरा हाउस पूरे पाकिस्तान में एक मशहूर नाम बन चुका है, क्योंकि हम म्यार को मेन तरजीह देते हैं। ताकि कोशिश ये रहती है कि जब हमारा दोस्त अपने पैसे हमें भेजे, चीज उसके मर्जी के मुताबिक जाए, उसके शौक के मुताबिक जाए और उसको वो चीज पसंद आए। अगर हम नीचे दरवाजा बनाते हैं तो जब टायर की तारों को हम कट लगा के उसके अंदर सुराख बना के उसके अंदर दरवाजा फिट करते हैं तो वो जो टायर की तारों को जोड़ लगते हैं वो हर जगह जगह जोड़ लगते हैं, जिसकी वजह से टोकरा बिल्कुल बेकार, नाकाम और कुछ अर्से के बाद उसकी कंप्लेन आ जाती है कि भाईजान ये टोकरा बेकार हो गया है। तो इस वजह से हमने बड़ी सोच के ये चीज बनाई है, थोड़ा देर से बनाई है, लेकिन चीज माशाल्लाह आपके म्यार के मुताबिक बनाई है। तो ये जनाब हमारा देख लें दरवाजे वाला 2025 मॉडल ये टोकरा है। इसकी आप बात करते हैं ऊंचाई की, तो जनाब इसकी जो ऊंचाई है वो 30 इंच है। अगर आपने लंबी गर्दन वाले बतखें रखी हुई हैं तो वो भी इसके अंदर आराम से खड़ी हो सकती हैं। और इसके अलावा काफी और भी परिंदे हैं, जानवर हैं जिनके बच्चे आपने रखने हैं महफूज तरीके से, सेफ्टी के साथ। और वजन में भी माशाल्लाह काफी वजनी है,
इसकी छत टोटल सरियों के अंदर बनी हुई है। ये जनाब आप देख लें, बहुत ही म्यारी चीज बनाते हैं, बहुत ही सोच समझ के बनाते हैं। तो ये जनाब आप चेक कर लें। एक ये अब्दुल करीम भाई का ऑर्डर था जो कि अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल रेडी है। तो ये आप देख लें, बहुत ही मजबूत टोकरा है, बहुत ही प्यारी टोकरा है। इसके बाद जनाब उनका ये 8वें नंबर पर हमारा ये ड्रम आता है। इन दोनों ड्रमों के अंदर एक और भी ड्रम है जिसके अंदर 9 सरिये लगते हैं, वो भी इंशाल्लाह अगले वीडियो के अंदर आपको दिखाएंगे। जब किसी दोस्त का ऑर्डर आएगा उसमें भी दिखाएंगे, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप पर आ जाएं, उसके अंदर एक वीडियो आपको भेजेंगे, डिटेल वाली वीडियो है, उसके अंदर भी माशाल्लाह हमारी वीडियो 9वें नंबर वाला जो टोकरा है ड्रम वो उसके अंदर भी है। तो जनाब आप देख आते हैं आपको 8वें नंबर वाला, इसके अंदर क्या फर्क है। ये जनाब ऊपर इसकी जो छत बनी हुई है, टोटल टायर की तार और 8 सरिये इसको लगे हुए हैं। ये भी माशाल्लाह बहुत ही मजबूत, बहुत ही खूबसूरत टोकरा है। तो सरिये यहाँ पर हमने इसका जाल सरियों का नहीं बनाया क्योंकि छत पर जो है दरवाजा नहीं है, दरवाजा इसको था, तो इस वजह से दरवाजे को मजबूती के लिए हमने ये सरिये का दरवाजा बनाया है। इसकी लिहाजा छत जो है जापानी टायर की तार की बनी हुई है। ये भी माशाल्लाह सरिये जितनी मजबूती रखती है और नीचे तक टोटल 1-1 इंच का गैप है और इसकी भी ऊंचाई 30 इंच है और अंदर से जो चौड़ाई है वो वही 40 इंच रखते हैं, क्योंकि 40 इंच जो चौड़ाई है वो बहुत बड़ी चौड़ाई है। नंबर आप देख लें 0302 788 3261 एक ही नंबर है, इसके अलावा दूसरा कोई नंबर नहीं। और प्रोफाइल पिक्चर के अंदर भी यही नंबर मौजूद है, इस पर राब्ता करके कार्गो की सहूलत पूरे पाकिस्तान में मौजूद है, तो जनाब आप मंगवा सकते हैं। ये जनाब आप देख रहे हैं, ये 8 सरियों के अंदर 8 नंबर वाला टोकरा है जो कि मुकम्मल जापानी टायर की तार और 8 सरियों के अंदर बनाया गया है। और 10वें नंबर पर हमारा दरवाजे वाला है। इसके अलावा 9वें नंबर पर जो है वो 12 सरियों वाला है। वो इंशाल्लाह जब आप हमें व्हाट्सएप पर राब्ता करेंगे तो उसकी पूरी डिटेल इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। तो ये भी हमारे 8 सरिये लगे हुए हैं और 1-1 इंच का वही गैप है। इसके अंदर भी आप अपना हर शौक, चाहे आप बिल्ली आपने घर में रखी हुई है तो फिर भी ये काम आएगा, अगर आपने बतखें रखी हुई हैं फिर भी काम आएगा, अगर आपने फैंसी डॉग रखे हुए हैं तो फिर भी ये काम आएगा। वैसे ऑलरेडी हम जो बनाते हैं तो जनाब टोटल ये मुर्गों के लिए बनाते हैं। असील मुर्गे जिस भी नस्ल के हों, चाहे सिंधी हों, तुर्किश हों, बर्मी हों, शाम नस्ल के हों, मियाँ वाली सैज के हों, चाहे आपके पास वियतनाम के मुर्गे हों, या जनाब आपके पास सिंधी मुर्गे हों, चाहे आपके पास शामू सैद के हों, तो जितनी भी आपके पास नस्ल है तो अल्हम्दुलिल्लाह इन 2 टोकरों के अंदर आराम से खड़ी हो सकती है। जैसे चाहे, जिस तरह से चाहे, जब चाहे आप इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये बहुत ही खूबसूरत ड्रम साइज लगते हैं। जब ये लाइन के अंदर पड़े हों 8-10 टोकरे तो कमाल ही लगता है। जब आपके दोस्त आपके डेरे पर आए तो माशाल्लाह एक मरतबा वो आपके शौक को भी बहुत तवज्जो से देखेंगे और टोकरों को भी बहुत तवज्जो से देखेंगे, क्योंकि अब्दुल वहीद असील डोगरा हाउस पूरे पाकिस्तान में एक नाम है, एक ब्रांड है, सब शिकारी शौकीन जानते हैं। कार्गो की जो सहूलत है वो कश्मीर पूरा और जनाब पाकिस्तान पूरा, इस बाउंड्री के अंदर जो पाकिस्तान का एरिया है, पूरे पाकिस्तान के आप जिस भी कोने से हमारे वीडियो देख रहे हैं अपना नाम इलाके का नाम लाजमी लिखें ताकि हमें पता चल सके क्या हमारा दोस्त कहाँ से हमारी वीडियो देख रहा है। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और जो भी आपका सवाल हो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। और वीडियो को लाजमी शेयर किया करें ताकि दूसरे नए दोस्तों तक हमारी वीडियो पहुंच सके। और जो दोस्त हमारी वीडियो को शेयर कर रहे हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, उनका बेहद शुक्रगुजार है जनाब, उनकी मोहब्बत है, उनका प्यार है। तो ये जनाब हमारी एक कार्गो थी आज की जिसके अंदर हमने ये 2 टोकरे दिखाने थे, एक 8वां नंबर, एक 10वां नंबर। ये अब्दुल करीम कादरी भाई हैं, बहुत अच्छे शौकीन शिकारी हैं और मोहब्बत करने वाले इंसान हैं। ये उनकी जनाब ये ऑर्डर था तो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल रेडी है। और पहले भी इंशाल्लाह वो हमसे काफ़ी मंगवा चुके हैं और अपने दोस्तों को भी हमारी गारंटियाँ देते हैं। ये उनकी मोहब्बत है, उनका प्यार है कि वो हमारी गारंटी देते हैं आज के दौर में। तो जनाब बात करते हैं इनकी प्राइस की, तो 2025 चल रहा है। इसके अंदर इस टोकरे की जो 8वें नंबर वाला है इसका जो रेट है वो 5000 है। और जो दरवाजे वाला हमने बनाया है इसका भी मुनासिब रेट रखा है।
कोई ज्यादा रेट नहीं रखा, बहुत ही मजबूत है, बहुत ही खूबसूरत है। इसका जो रेट रखा है जनाब वो 6000 रुपये है। 5000 8वें नंबर वाले का है 2025 के अंदर, और जनाब 10वें नंबर वाले का जो है रेट है वो जनाब आपके लिए 6000 रुपये है। कार्गो के सहूलत पूरे पाकिस्तान में मिलते हैं इंशाल्लाह अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।